नमस्कार दोस्तों, इस फ़ैन में ये कमी है कि इसमें हमिंग की आवाज़ आती है और फ़ैन ये घूम नहीं रहा है। तो इस वीडियो में इस फ़ैन को ठीक करेंगे। तो सबसे पहले इसको चेक करके दिखाते हैं। तो इस तरह की दोस्तों इसमें हमिंग की आवाज़ आ रही है और फ़ैन घूम नहीं रहा है। तो सबसे पहले इसकी डाउन राइट को खोलकर इसको चेक करके दिखाते हैं कि फ़ैन कैसे चेक किया जाता है कि फ़ैन ठीक है या फ़ैन ख़राब है। तो इस तरीके से दोस्तों फ़ैन की डाउन राइट को खोल लिया है। अब चलिए इसको चेक करके दिखाते हैं कि फ़ैन को किस तरह से चेक किया जाता है। यह है दोस्तों सीरीज बोर्ड। फ़ैन को जब भी चेक करें तो सीरीज बोर्ड से ही चेक करें, क्योंकि सीरीज बोर्ड से चेक करने पे इसमें फॉल्ट नहीं आता है। देखिए सीरीज बोर्ड इस तरह की काम करता है, एलईडी बल्ब जलने लगता है। तो चलिए इसकी दोनों कॉइलें चेक कर लेते हैं। सबसे पहले काले रंग की वायर दोनों पे लगाना है। देखिए ये नहीं काम कर रही है। उसके बाद में लाल रंग की वायर को चेक करते हैं। देखिए इसकी ये वाली कॉइल है वो ठीक है और जो काले रंग वाली कॉइल है वो ख़राब है, इसीलिए ये फ़ैन है वो घूम नहीं रहा था। मतलब एक कॉइल इसकी काम कर रही है और एक कॉइल इसकी नहीं काम कर रही है। तो सबसे पहले फ़ैन को खोल लेते हैं। तो इस तरह से दोस्तों फ़ैन को खोल लिया है, लेकिन अभी भी इसमें दो कंडीशन हैं। एक, अगर फ़ैन खोलने में इसकी पीसीबी टूट जाती है तो ये फ़ैन नहीं ठीक हो पाएगा। अगर पीसीबी नहीं टूटती है तो ये फ़ैन ठीक हो जाएगा। तो सबसे पहले इसका जो नट खोल के इसमें थोड़ा मशीन का तेल डाल देंगे, जिससे कि ये थोड़ा नरम हो जाए। इसकी जो बेयरिंग है वो बहुत टाइट फिट है, इसलिए ये नहीं निकल रही। तो हथौड़ी की मदद से इसको खोलते हैं। हल्की हल्की हथौड़ी लगाना है, ज़्यादा तेज तेज नहीं लगाना है। देखिए ये इसकी जो पीसीबी है वो टूटने लगी है। ये फ़ैन है वो भरना ही पड़ेगा, इस तरह से ये ठीक नहीं हो पाएगा। तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में इसको भर के इसको फिट करके दोबारा से दिखाएंगे।